बहुत समय पहले पहाड़ों और जंगलों से घिरे एक गांव में एक पुरानी हवेली थी। उस हवेली के चारों तरफ हमेशा धुंध छाई रहती थी। पेड़ों की डालियां मानो किसी रहस्य को छुपाए रहती और रात होते ही वहां से अजीब अजीब आवाजें सुनाई देती। गांव के लोग मानते थे कि हवेली में एक भूत और एक चुड़ैल रहते हैं। भूत अघोरनाथ। अघोरनाथ कभी गांव का सबसे बहादुर नौजवान था, लोगों का रक्षक, सबका साथी। लेकिन उसे अपने ही दोस्तों ने धोखा दिया। उसकी संपत्ति हड़पने के लिए उसे मार दिया गया और उसकी लाश हवेली में फेंक दी गई। उसकी आत्मा वहीं भटकने लगी, इंसानों से नफरत और बदले की आग में जलती हुई। चुड़ैल चंद्रिका। चंद्रिका गांव की एक सुंदर लड़की थी, लेकिन लोग उसकी सुंदरता और उसके ज्ञान से जलते थे। उस पर तंत्र मंत्र करने का झूठा इल्जाम लगाकर गांव वालों ने उसे जिंदा जला दिया। उसकी आत्मा भी उसी हवेली में बंध गई। मुलाकात। पहले पहल जब अघोरनाथ और चंद्रिका आमने सामने आए तो हवेली कांप उठी। दोनों की नफरत और क्रोध से वातावरण भारी हो गया। भूत गरजा, तू कौन है जो मेरी हवेली में भटक रही है? चुड़ैल की आंखें आग की तरह लाल हो उठी। ये हवेली अब मेरी है, मैं यहाँ हमेशा के लिए बंध चुकी हूँ। लेकिन धीरे धीरे उनकी तन्हाई ने उन्हें पास लाना शुरू किया। दोनों ने अपनी अपनी मौत की कहानी सुनाई, एक दूसरे के दर्द को समझा। प्रेम का जन्म। रात की खामोशी में जब हवेली के टूटी दीवारों से चांद की रोशनी जरती थी, तब अघोरनाथ और चंद्रिका साथ बैठकर बातें करते। चंद्रिका धीरे से बोली, हम दोनों को इंसानों ने धोखा दिया। शायद हमारी किस्मत ही हमें यहाँ मिलाने लाई है। अघोरनाथ की आंखों में पहली बार नरमी आई। अगर इंसानों ने हमें जुदा किया, तो अब हम मिलकर उन्हें अपने प्यार की ताकत दिखाएंगे। उनका प्यार अब सिर्फ भावनाओं का नहीं, बल्कि शक्ति का संगम बन गया। बदले की रात। गांव के लोग कहते हैं कि एक अमावस्या की रात हवेली से आग के शोले उठे। चीखे और हंसी की गूंज दूर दूर तक सुनाई दी। उस रात कई गांव वाले रहस्यमय ढंग से मारे गए, वही लोग जिन्होंने अघोरनाथ को धोखा दिया था और चंद्रिका को जलाया था। लोगों का मानना है कि भूत और चुड़ैल ने मिलकर अपना बदला पूरा किया। अमर प्रेम। आज भी जब आधी रात होती है तो हवेली से धीमी धीमी हंसी, गाने और कानाफूसी सुनाई देती है। गांव वाले कहते हैं, ये भूत और चुड़ैल की आत्माएं हैं जो अब भी साथ हैं। मौत से भी परे उनका प्रेम अमर है।